ଓଡ଼ାବାଲେସିର ଜୁନିୟର ଏକ୍ଜିକ୍ୟୁଟିଭ ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ ପାଇଁ ଅଲରେଡି ଆମେ କ୍ଲାସ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିସାରିଛେ। ଆଜି ଆପଣଙ୍କ 6 ନମ୍ବର କ୍ଲାସରେ ଇଂଲିଶ ଆସି ପହଞ୍ଚି ସାରିଲାଣି। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜଣା ଅଛି ଇଂଲିଶ ଓଡ଼ିଆ କେତେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଆପଣଙ୍କ ପ୍ରି ପେପର କ୍ୱାଲିଫାଇ କରିବା ପାଇଁ, ସେଥିପାଇଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କହୁଛି ଆର ଭଲସେ ଇଂଲିଶ ଓଡ଼ିଆ ପଢ଼ନ୍ତୁ, ଡେଫିନେଟ ଆପଣ ପେପର କ୍ୱାଲିଫାଇ ହେଇଯିବ, ତାପରେ ସ୍କିଲ ଟେଷ୍ଟ ଦେଇକି ଆପଣ ସିଲେକ୍ସନ ନେଇପାରିବେ। ଜୁନିୟର ଏକ୍ଜିକ୍ୟୁଟିଭ ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଇଂଲିଶ କ୍ଲାସ ହେଉଛି ଯୋଉଠିକି ଆମେ ଆଜି ଡିସ୍କସନ କରିବା ଡାଇରେକ୍ଟ ଆଉ ଇଣ୍ଡାଇରେକ୍ଟ ସ୍ପିଚ। ଦେଖନ୍ତୁ ଇଂଲିଶ ମୁଁ କମ୍ପ୍ଲିଟଲି ସାରିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବି, ଯାହାକି ସମସ୍ତେ କହିବେ ସାର୍ ସିଲାବସ ଯେତିକି ଓନ୍ଲି ଅଛି ସେତିକି ପଢ଼ିଦେଲେ ସିଲେକ୍ସନ ହେଇଯିବ। ଆପଣ ସିଲାବସ ଆପଣ ଚେକ୍ କରିପାରିବେ, ମୁଁ ମେନ୍ସନ ବି କରିଥିଲି ସେଠି କ'ଣ କ'ଣ ଅଛି, ବଟ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ସବୁତକ ପଢ଼ିବା ପାଇଁ ପଢ଼ିକି ଯିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ଇଂଲିଶର ସେମ୍ ଓଡ଼ିଆ ବି ଆପଣଙ୍କୁ କମ୍ପ୍ଲିଟଲି ପଢ଼ିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ଯେଉଁମାନେ ପଢ଼ୁଛନ୍ତି ତ ଭଲ କଥା, ଡେଫିନେଟଲି ସିଲେକ୍ସନ ନେଇକି ପଳେଇବ। ଓକେ, ତ ତା ପୂର୍ବରୁ କହିଦେଉଛି ଯେଉଁମାନଙ୍କୁ ଶୁଣିବାର ଅଛି ଗୋଟେ ମିନିଟ୍ ଶୁଣିବେ ଟେଲିଗ୍ରାମ ବ୍ୟାଚ୍ ବିଷୟରେ, ଯେଉଁମାନଙ୍କୁ ଶୁଣିବା ନାହିଁ ଯାହାକି ଟିକେ ସ୍କିପ୍ କରିକି ପଳେଇବେ। ଗୋଟେ ଟେଲିଗ୍ରାମ ବ୍ୟାଚ୍ ଚାଲିଛି, ସେଟା କେବଳ ଜୁନିୟର ଏକ୍ଜିକ୍ୟୁଟିଭ ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ ପାଇଁ, ସେଠି କୌଣସି ଭିଡିଓ କ୍ଲାସ ମୁଁ ନଥାଏ କି କୌଣସି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ର ମୁଁ ଏକ୍ସପ୍ଲେନେସନ୍ ଦିଏନି, ମୁଁ ଦେଖେଇବି ସେଠି ମୁଁ କ'ଣ କରେ। ସେଥିପାଇଁ କହୁଛି ସେଠି ଆପଣ ଜଏନ୍ କଲେ ଇଂଲିଶର ଏୟାର ମକ୍ ଟେଷ୍ଟ ପାଇବେ, 25ଟା ଇଂଲିଶର ମକ୍ ଟେଷ୍ଟ ପାଇବେ, ଅଲରେଡି ଆପଣଙ୍କ 8ଟା ମକ୍ ଟେଷ୍ଟ ସରିଲାଣି। ଓକେ, ତାପରେ ଡେଲି କୁଇଜେସ୍ ପାଇବେ, କୁଇଜେସ୍ରେ ଆପଣ ଇଂଲିଶର 100ଟା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପାଇବେ, ଓଡ଼ିଆର 100ଟା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କରିବେ। ମନେ ରଖିବେ ନିଜ ଇଚ୍ଛାରେ ଜଏନ୍ କରିବେ, କାହାକୁ ମୁଁ ଫୋର୍ସଫୁଲି ଜଏନ୍ କରୁନି, ଆଉ ଏମିତି ନାହିଁ ଯେ ସେଠି ଜଏନ୍ କଲେ 100% ସିଲେକ୍ସନ ରଖିଛି। ଆପଣ ଯେଉଁଭଳିଆ ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରିବେ ସେଭଳିଆ ଡିପେଣ୍ଡ କରିବେ ଆପଣ ସିଲେକ୍ସନ। ମୋ କଥା ସମସ୍ତେ ବୁଝିଗଲେ? ଯଦି ଜଏନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ଯେଉଁମାନେ ପୁରୁଣା ପିଲାଥିଲେ ଏସ୍ ହୋଇଗଲା କି ଆପଣଙ୍କର ସିଜିଏଲ୍ ବ୍ୟାଚ୍ରେ ଥିଲେ, ସେମାନେ 50 rupees ଓନ୍ଲି ଏୟାର ରହୁଛି। ଯେଉଁମାନେ ନୂଆ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଅଛନ୍ତି 100 rupees ହେଉଛି। ଏଇ ନମ୍ବରରେ ନର୍ମାଲି ପେ କରିକି ସ୍କ୍ରିନ୍ସଟ୍ ଦେଇଦେବେ। ଆଉ ଯେଉଁମାନଙ୍କୁ ଦେଖିବାର ଅଛି ସେ ଗ୍ରୁପ୍ ବିଷୟରେ ଜଷ୍ଟ ଗ୍ରୁପ୍ଟା ଦେଖେଇ ଦେଉଛି, ମକ୍ ଟେଷ୍ଟ କେତେଟା ବି ସେଠି ଦେଖେଇ। ଇଏ ନର୍ମାଲି ଆପଣଙ୍କ ଗ୍ରୁପ୍ ରହିଲା 926 ପିଲା ଅଛନ୍ତି, ତ ଗ୍ରୁପ୍ରେ ନର୍ମାଲି ଆପଣଙ୍କ ଆଜି ସ୍ପେଲିଂ ଟେଷ୍ଟ ଉପରେ କୁଇଜ୍ ଥିଲା, ତାପରେ ଓଡ଼ିଆର ବାକି ଉପରେ କୁଇଜ୍ ଥିଲା, ତାପରେ 100 questions ଆପଣ ଅଟୋମେଟିକାଲି ପାଇଯିବେ। ଗୋଟେ ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆପଣ ଅଟୋମେଟିକାଲି ସବୁତକ ଚେକ୍ କରିପାରିବେ, 100ଟା questions ପାଇଯିବେ, ଏଠି ଆପଣ ଆନ୍ସର ବି ଚେକ୍ କରିପାରିବେ। ମକ୍ ଟେଷ୍ଟ ପାଇଁ ଗୋଟେ କାମ କରିବେ, ଜୁନିୟର ଏକ୍ଜିକ୍ୟୁଟିଭ ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଏଠି ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିନେବେ, ଏଠି ଆପଣ ଫାଇଲ୍କୁ ପଳେଇବେ। ଦେଖନ୍ତୁ ସାର୍ ଇଂଲିଶର 8ଟା ମକ୍ ଟେଷ୍ଟ ମୁଁ ପ୍ରୋଭାଇଡ୍ କରିଦେବି, ଯେଉଁମାନେ ଜଏନ୍ କରିଛନ୍ତି ଦେଖିଲେ ଜାଣିପାରିବେ। ଆଉ ଦେଖିଲେ ଟେଲିଗ୍ରାମରେ ସର୍ଚ୍ଚ କରିବେନି, ଏଇ ଜିନିଷ ପାଇବେନି, ବିକଜ୍ ଏଇଟା ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ଗ୍ରୁପ୍ ଅଛି। ଯେଉଁମାନଙ୍କୁ ଜଏନ୍ କରାଯାଇଛି ଅଦରୱାଇଜ୍ ମୋତେ ଫୋନ୍ କରିକି ବି ପଚାରି ପାରିବେ ଏଇ ନମ୍ବରରେ। ସମସ୍ତେ ବୁଝିଗଲେ? ବଟ୍ ସରିଗଲେ ଏହା ପ୍ରମୋସନ କଥା, ଏବେ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଯିବା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍କୁ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। 1 ନମ୍ବର କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଅଛି, ଓକେ, ଡାଇରେକ୍ଟ ଇଣ୍ଡାଇରେକ୍ଟ ଅଛି, ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଡାଇରେକ୍ଟ ଆଉ ଇଣ୍ଡାଇରେକ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍କୁ କେମିତି ସଲ୍ଭ କରାଯିବ। ଆପଣ ସବୁକିଛି ଡିପେଣ୍ଡ କରେ ଟେନ୍ସ ଉପରେ, ଟେନ୍ସ ଭଲସେ ଜଣା ଅଛି, ଡେଫିନେଟ୍ ଆପଣ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍କୁ ଇଜିଲି ସଲ୍ଭ କରିଦେବେ। ଟେନ୍ସରେ ଯଦି ଆପଣ ଡିଫିକଲ୍ଟ ଫେସ୍ କରୁଛନ୍ତି, ଡେଫିନେଟ୍ଲି ଆପଣଙ୍କୁ ଟେନ୍ସକୁ କ୍ଲିୟର କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ତ ମେନ୍ କଥା ହେଉଛି 1 ନମ୍ବର କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଅଛି, ସମସ୍ତେ ଆନ୍ସର୍ ଦେବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରନ୍ତୁ, ଟ୍ରାଏ କଲେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କଥା। ଯେଉଁମାନଙ୍କୁ ବେସିକ୍ରୁ ଜାଣିବାର ଅଛି ସେମାନେ ଯାଇକି ମୋର ୟୁଟ୍ୟୁବରେ ସର୍ଚ୍ଚ କରିକି ଚେକ୍ କରିପାରିବେ, ଆପଣଙ୍କର ଡାଇରେକ୍ଟ ଇଣ୍ଡାଇରେକ୍ଟ ବାଇ ସୁନୀଲ ସାର୍ କି ଆପଣ ଓଡ଼ିଶା ଜବ୍ ଇନ୍ଫୋ ସର୍ଚ୍ଚ କଲେ ଆପଣ ପାଇଯିବେ। ସେ କହୁଛି ଏ ନ୍ୟୁ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ, ଓକେ, ସେଟ୍ ଟୁ ମି, ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଏଇଟା ପାଇଲୁ ଏତିକି ପାଇଲୁ, ତାପରେ ଏଇଟା ସେକେଣ୍ଡ ପାର୍ଟ ଅଛି, ଓକେ, ୱାର୍ ଇଜ୍ ଦ ପ୍ରିନ୍ସିପାଲ ଅଫିସ। ଫାର୍ଷ୍ଟ କଥା କହୁଛି ଏଇଟା ଟେନ୍ସ କ'ଣ ଅଛି, ସମସ୍ତେ କହିଲେ ଏଇଟା ଆପଣ ପାଷ୍ଟ ଟେନ୍ସ ଯାଉଛି, ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ଆଗରେ ଯେଉଁ ଟେନ୍ସ ଅଛି ସେ ଡେଫିନେଟଲି ଚେଞ୍ଜ ହେବ, ଯଦି ଇଏ ଆପଣ ପାଷ୍ଟ ଟେନ୍ସ ଅଛି ଇଏ ଆପଣ ଡେଫିନେଟଲି ଚେଞ୍ଜ କରାଯିବ, ଏତିକି ତ ସମସ୍ତେ ଜଣାଥିବ। ତ ଏକଦମ ଯେତେବେଳେ ମୁଁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ସ ପଢ଼ିବି, ଓକେ, ଏ ନ୍ୟୁ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ, ଓକେ, ଆସ୍କ ମି ହେଇପାରିବ, ସେଟ୍ ଟୁଟା ଆମେ ଆକ୍ଟରେ କନ୍ଭର୍ଟ କରିପାରିବା, ଯେଉଁଥିରେ ସବୁଥିରେ ଅଛି ସେଟ୍ ଟୁ ଏଠି ହେବନି, ଆକ୍ଟ ଆପଣଙ୍କର ହେବ, ତ ଅପସନ୍ ଡି ବି ଆପଣଙ୍କର ହେଇପାରିବ। ଆକ୍ଟ କାହା କହିଲା ମି, ଓକେ, ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି ଡବ୍ଲ୍ୟୁଏଚ୍ ୱାର୍ଡ ଯଦି ଆପଣ ଡାଇରେକ୍ଟ ଇଣ୍ଡିଆ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଥିବ, ଡବ୍ଲ୍ୟୁଏଚ୍ ୱାର୍ଡ ରହିବ, ସେଠି ଆପଣଙ୍କର ଦ୍ୟାଟ୍ ଭାଇ ବସେନି, କହିଲି ଦ୍ୟାଟ୍ ବସେନି, ଓକେ, ଫାର୍ଷ୍ଟରେ ବସିନି, ସେକେଣ୍ଡ ଥାର୍ଡ ଫୋର୍ଥ ସବୁତକ ଠିକ୍ ଅଛି। ଓକେ, ଫାର୍ଷ୍ଟ କଥା ଏଠି ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କେଉଁଠୁ ଆସିଲା, ଏଠି ତ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ବସିବନି, ବିକଜ୍ ମୁଁ କ'ଣ କହିଛି ଯଦି ଆପଣ ଏଠି ପାଷ୍ଟ ଅଛି ତ ଡେଫିନେଟ୍ ଆପଣ ସେକେଣ୍ଡ ପାର୍ଟରେ ପାଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ସମସ୍ତେ ବୁଝିଗଲେ? ଓକେ, ତ ଡେଫିନେଟଲି ଏଠି ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କେବେ ବି ଆସିବନି। ସେ ଆପଣ ଥରେ ଫାର୍ଷ୍ଟଟାକୁ ବି ଚେକ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ଇଜ୍ ଅଛି, ଇଜ୍ ତ ଜମା ବିହାର ଆସିବନି, ଆପଣ କହିଛି ପାଷ୍ଟ ବସିବ, ତ ଆପଣ ଲେଖା ହେଇଛି ଇଜ୍ ଦ ପ୍ରିନ୍ସିପାଲ ଅଫିସ, ସେଇଟା କ'ଣ ହେଇଯିବ, ୱାଜ୍ ହେବାକୁ ଡେଫିନେଟଲି ପଡ଼ିବ। ତ ୱେୟାର୍ ଦ ପ୍ରିନ୍ସିପାଲ ଅଫିସ ୱାଜ୍, ତ କହିବେ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଲୋକ ସାର୍ ଏଠି ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର କେମିତି ଚେଞ୍ଜ ହେଲା। ଦେଖନ୍ତୁ ଡବ୍ଲ୍ୟୁଏଚ୍ ୱାର୍ଡରେ ଆପଣ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯିବ, ଏଠି ଆପଣ ଲାଷ୍ଟକୁ ୱାଜ୍ ବସିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ, ଏଠି ଯଦି ୱାଜ୍ ଥାନ୍ତା ତଥାପି ଏଇଟା ଭୁଲ ହେଇଯାଇଥାନ୍ତା। ଅବଶ୍ୟ ସମସ୍ତେ ବୁଝିଗଲେ? ଟିକେ ଲେନ୍ଦି ପ୍ରୋସେସ ଥିଲା। 1 ନମ୍ବର ମନେ କି ଆପଣ ଡି ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର ହେବ, ଯେଉଁମାନେ ଚୁଜ୍ କରିଥିଲେ ଯେଉଁମାନଙ୍କର ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ କ୍ଲିୟର ଥିବ ଡେଫିନେଟଲି ଚୁଜ୍ କରିଦେଇଥିବେ। ନେକ୍ସଟ ଯିବା 2 ନମ୍ବର କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଅଛି, 2 ନମ୍ବର କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆନ୍ସର ଦେବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରନ୍ତୁ, ଟ୍ରାଏ କଲେ ଟେନ୍ସକୁ ଫାଇଣ୍ଡ ଆଉଟ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ଦେଖନ୍ତୁ ଟେନ୍ସ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଜଣାପଡ଼ିଲା ଦ ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁର ଆକ୍ଟ ରମେଶ ଇଏ ପାଷ୍ଟରେ ଅଛି, ତ ଡେଫିନେଟଲି ଆଗକୁ ଆପଣ ଯେଉଁ ଟେନ୍ସ ଅଛି ସେଇଟା ଚେଞ୍ଜ ଡେଫିନେଟଲି ହେବା କଥା ହେବ। ତ ସେଣ୍ଟେନ୍ସ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଉଛି କେଉଁଥିରେ, ଆପଣ ଭର୍ବରୁ, ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି ଯଦି ସେଣ୍ଟେନ୍ସ ଆପଣ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଉଥିବ କେଉଁଟା ଭର୍ବରୁ, ଯେଉଁଟା ଇନଭର୍ଟେଡ୍ କମାରେ ଅଛି, ତ ଯଦି ସେଣ୍ଟେନ୍ସ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଉଥିବ ଭର୍ବରୁ, ଆମକୁ କ'ଣ ଲେଖିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ, ଭର୍ବ ଜାଗାକୁ ରିପ୍ଲେସ୍ କରିକି ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ଇଫ୍ କିମ୍ବା ଆମେ ୱେଦର ଲଗେଇବା, କ'ଣ କହିଲି, ଇଫ୍ କିମ୍ବା ଆପଣଙ୍କର ୱେଦର ୟୁଜ୍ କରାଯାଏ। ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ତ ଦ୍ୟାଟ୍ କେବେ ବି ବସେନି, ଯେଉଁଠି ଆପଣ ଭର୍ବରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଛି, ଦେଖନ୍ତୁ ଡୁରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଛି, ସେଠି ଆପଣ କ'ଣ ବସିବନି, ଦ୍ୟାଟ୍ ବସିବନି, ତ ଅପସନ୍ ଏ କଟିଲା, ଡି ହେଇପାରେ, ସି ହେଇପାରେ, ଡି ହେଇପାରେ। ଫାର୍ଷ୍ଟ କଥା ହେଉଛି ଏଠି ଟେନ୍ସ ଦେଖନ୍ତୁ ଏହାର ହାଫ୍ ଅଛି, ବଟ୍ ଆମ ଅଲରେଡି କହିଛି ଟେନ୍ସ କେଉଁଥିରେ ଚେଞ୍ଜ କରିଦେବେ, ଏଠି ପାଷ୍ଟ ଅଛି ମାନେ ଆକୁ ବି ପାଷ୍ଟରେ କନ୍ଭର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ଇଏ ଆପଣ କେଉଁଥିରେ ଅଛି ଦେଖିବେ ହାର୍ଡ ଏନି ଆଇଡିଆ, ତ ଡେଫିନେଟ୍ ଆମକୁ ହାର୍ଡ ବସିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ, ଏତିକି ତ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜଣାଥିବ। ତମେ ହାର୍ଡକୁ ବସିବା ପାଇଁ ଯିବ, କେଉଁଥିରେ ଆପଣ ଅଛି ହାଫ୍, ତ କେବେ ଲାଗିବନି, ଅପସନ୍ ଆମେ ଏ କାଟିଥିଲେ ଦ୍ୟାଟ୍ ଲାଗିଥିଲା ବୋଲି କାଟିଥିଲେ, ଅପସନ୍ ବି ଆପଣଙ୍କ ହାଫ୍ ଲାଗିଥିଲା ବୋଲି କାଟିଥିଲେ। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ ଅପସନ୍ ଆପଣଙ୍କର ସି ଆଉ ଡି ଭିତରେ ଯାହା ଅଛି, ଦେଖନ୍ତୁ ଡୁ ୟୁ ହାଭ୍
ইফ হি হাভ হব ইফ দে হাট জমা বিয়ার হবনি এটি আপনার দেখুন প্রোনাউন উপরে ডিপেন্ড করে আপনার নাউন প্রোনাউন তাকে যদি ঠিকসে জানিথিবে ইউ পাই এটি আপনার কই ইউজ করবে হি ইউজ করবে দে এর কোনসেটি মানে আওয়ার তো নাই না এমিটি আমি দে নরমালি ইউজ করদা তো সেতিপে আমি ডি কু এলিমিনেট করি মনে রাখবে আপনার দুই নম্বর আপনার অপশন সি রেট আসবে মু যে কনসেপ্ট কই সমস্ত বুঝি পড়তে যে মানকর বেসিক ক্লিয়ার নাই মু পুনে অথরে কইছি আপনি ইউটিউব ভিজিট করিকে সবতক মোর ভিডিও দেখি পারি নে জিবা তিন নম্বর কোশ্চেন আছে দেখি তিন নম্বর কোশ্চেন আনসার দেওয়ার চেষ্টা করুন ट्राए कले समस्ते बहुत बढ़िया कथ तीन नंबर क्वेश्चन को पढ़े कहते डोंट पार्क योर ये पार्क करा दरकार नहीं द पुलिसमैन सेड टू देम तो ये नॉर्मल जना गले ये पास्ट सेंटेंस कौन कहे आप पास्ट सेंटेंस अच्छी जदि आपको पास्ट अच्छी तो डेफिनेटली आर सेंटेंस जो इनवर्टेड कमारे अच्छे आप चेंज करने पड़ो ओके तो मुझे आप रिपोर्टेड वर्ब और रिपोर्टेड स्पीच कहीकि आपको कन्वर्ट मैंने जमा भी कन्फ्यूज करा चाहूँ से कहूँ जो इनवर्टेड कमारे अच्छे ना आपको कही था रिपोर्टेड वर्ब ये आप रिपोर्टेड स्पीच एत आप कन्फ्यूज करेबार ना ओके तो जब मैं क्वेश्चन पढ़ी आपको कौन अच्छे आपको पास्ट अच्छी बिकज एक्जाम पचारे रिपोर्टेड वर्ब कौटा रिपोर्टेड स्पीच कौटा नर्माली आपको आपको चेंज करा आज जानते हैं ये आपको कौन से नर्माली आप रिपोर्टेड वर्ब जो ये आप रिपोर्टेड स्पीच से जो जो आप नर्माली इनवर्टेड कमार थे ओके तीन नंबर जितने हमें क्वेश्चन पढ़े क्वेश्चन को सॉर्ट आउट करवा द पुलिसमैन सेड टू देम तो हम स्टार्ट करें द पुलिसमैन ऑर्डर ऑर्डर है पर पुलिसमैन आपको ऑर्डर दे पारे तो ऑप्शन आप पारे सेड टू रही यार आपको चेंज करने पड़े ओके थर्ड देख पाते डोंट डोंट पार्क हियर ही सेड टू द पुलिसमैन एमती जमा भी स्ट्रक्चर बनबो ना ओके थर्ड कहूँ द पुलिसमैन ऑर्डर देम ओके ठीक अच्छे आप ऑर्डर देम ही पारे ओके नॉट टू पार्क हियर ओके नॉट नॉट ओके देम नॉट टू पार्क हियर ये देखो ये हियर थी आपड़ जानते रिपोर्टेड जो सरी डायरेक्ट रू जो आम इनडायरेक्ट कन्वर्ट करवा ये हियर अच्छी ओके हियरटा कौन कनवर्ट हो जाए यार ठीक यार कहते हियर आप कौन कनवर्ट हो देर में कनवर्ट हो जमी नाउटा आप कौन कनवर्ट हो जाए देन में कनवर्ट हो जाए सेम हियरटा कौन कनवर्ट हो देर में कनवर्ट हो तो देर कौट थी फाइंड आउट करूँ तीन टाइगर अप्सन कौटी पाइले देखते ये आप देर अच्छे तो इजिली यार तीन नंबर आम डी को चूज करके जाइपर मो कथ समे बुझीगल आज जो मोर भिड स्पीड लगे देखिए 0.75x स्लो करके देखिपर मो द्वारा जितनी पसबल हो बुझाप चेस्ट करके भी आप कम बनी नहीं चार नंबर क्वेश्चन अच्छे देखिए चार नंबर क्वेश्चन आंसर देखें चेस्ट करूँ ट्राए कले समस्ते बहुत बढ़िया कथ सी कहते हैं उमा आस्ड मी ओके जना पड़ेगा ये पास्ट अच्छे तो आगे को आपको टेन्स चेंजेस कटो ओके उमा आस्ड मी ही इज योर ब्रदर ओके सॉरी हाउ इज योर ब्रदर जो हाउ पढ़े डब्ल्यूएच वार्ड रू स्टार्ट कौन कहे आप हाउ डब्ल्यूएच मैंने कौन ये क्वेश्चन स्टार्ट ना कि डब्ल्यूएच वार्ड से दरकार आप क्वेश्चन स्टार्ट तो डेफिनेटली दैट बस देखते कौट भी बस ठीक अच्छे स्ट्रक्चर पड़ना ठीक अच्छे लिखी हाउ वाज माइ ब्रदर जो मुझे सेन्टेन्स पढ़ी चार नंबर आपको हाउ वाज माइ ब्रदर ओके ठीक अच्छे बट एटी आप हाउ पर डायरेक्ट आप हेल्पिंग वर्ब आसो ना ओके डायरेक्ट आप लास्ट को आप हेल्पिंग वर्ब यूज हो पारे ओके सेकेंड हमने सेकेंड कौन हम देखो हाउ यू हाउ योर ब्रदर वाज एम स्ट्रक्चर जमा भी बनब ना ओके हाउ माई ब्रदर वाज आप स्ट्रक्चर बनब जो हेल्पिंग वर्ब आप पक्ष को पड़े समस्त चार नंबर अप्सन सी रेट सी को चूज कर देखिए प्रेजेंट आसबे बिकज अलरेडी आपको पास्ट था मो कहते हैं समस्त बुझे इजी थी यार समस्त पिक कर देते नहीं जा स्ट्रक्चर पर डिपेंड सेन्टेन्स स्ट्रक्चर जब पिक कर दूसरी आप आंसर डेफिनेटली बनब नहीं जा पांच नंबर क्वेश्चन से देखिए पांच नंबर क्वेश्चन आंसर देखें चेस्टा करूँ ट्राए कले समस्ते बहुत बढ़िया कथ सी कहूँ से सेड टू यू जना पड़ेगा आगे आप जो टेन्स अच्छे मतलब डेफिनेटली यार चेंज करने पड़ो जो पांच नंबर क्वेश्चन पड़े मतलब आप टेन्स को चेंज करने पड़ा देखते हैं कौन कौन टेन्स चेंज अच्छे ये हार्ड अच्छे तो डेफिनेट आमको हार्ड लगे पड़ो एटा तो कमन सेन्स ओके समस्त यार बुझे आउ सी सेड टू यू आपको लिखिपर टोल लगे टोलटा लगे ये सेड बस आउ टोल्ड भी लगे मैंने अप्सन आपर सी कटिगला ए बी डी आपर दैट लगे सब ठीक अच्छे सी हाज तो केवनी बिकज ये आपको पास्ट्रे कनवर्ट करें पड़ो आउे कथा नाव लगे यार सांगे सांगे देन को खोजीद कौन कहे देन को खोजीद कौन आप देन अच्छे पिक करदा अप्सन ये ना आप नहीं अलरेडी आम आपको एलिमेट कर दीचे बिकज ओनली सेड लिखाई आम आपको भी एलिमेट करदा तर हाफ भी अच्छे यार आप प्रेजेंट तो रही ना आपको पास्ट्रे कनवर्ट करें पड़े ओके तो आपको भी आम काटिद नर्माली आपको अप्सन बी रईट आंसर हो जो आप समस्त यार पिक करदे पांच नंबर आप रईट आंसर कौन पर समस्त बुझीगले आ पांच नंबर भी आप समे भी चूज कर देते ना जा छ नंबर क्वेश्चन अच्छे देखिए छः नंबर क्वेश्चन आंसर देखें चेस्ट करें ट्राई कले समस्त ये तो फास्ट कथ टेन्स कनसेप्ट यूज कर देखते रिपोर्टेड जो भर्ब अच्छे ओके रिपोर्टेड भर्ब आप देखी पड़ेगा कौन सी आप सिंपल प्रेजेंट अच्छे कौन सी पास्ट नहीं कौन कहली आपर सिंपल प्रेजेंट अच्छे मन रखिए सिंपल प्रेजेंट टेन्स जब आप पाइले यार रिपोर्टेड भाव में आपको टोटाली चेंज करने पड़ो ही ना कौन कहली चेंज करें पड़ो ना ओके तो डेफिनेट जो भाया सेन्टेन्स अच्छे आम पिक करके पड़ा कौन कहली जो भाया सेन्टेन्स पिक करा खाली नर्माल गोटे दैटे बसई देखा देखो सेड कौन है तो अलरेडी प्रेजेंट था आम पास्ट को इनक्लूड कौन करवाको काटिद ओके ऑप्शन फर्स्ट ए कटिगला ये भी आप देखते ऑप्शन सी भी कटाला तो मैंने ए सी आम आखि बंद करके काटिद ये तार यूजेस नहीं ओके सी से सी से दैट रोक दैट रोक देखो लिखाई आप छः नंबर समस्त पाइपे आई लिखाई चुके
आई रहा प्रोनाउन चेंज करेंगे कौन है सी बिकज ये सी कथ कौन सी गोज फर ए वाक एव्री मर्णिंग तो देखो ये आई कौन आसा आई गो फर तो हमने आप जानते प्रोनाउन भी चेंजेस कटे समस्त जाना थी ये आप आईटा कौन कनवर्ट हो सी कनवर्ट हो मन रखे छः नंबर आपसन बी रईट आंसर रोचे समस्त चूज करदे नहीं जा सात नंबर क्वेश्चन अच्छे सात नंबर क्वेश्चन बड़ा ना छोटे अच्छे समस्त आंसर देखा चेस्टा कर ट्राए कले समस्त ओके सी कौन फादर सेड टू हिज डॉटर कौन कहे फादर तक मैंने सेड टू कहे मैंने जना पड़े पास्ट अच्छे कौन कहे जना पड़े पास्ट अच्छे तो टोल्ड आम लगे पार सब किसी प्रोब्लेम नहीं ओके सबुत भी लगी फादर टोल्ड हिज डॉटर दैट लगी ठीक अच्छे दैट तो लगे पार बट इट दैट कड़े हजिगला अप्सन बी को आम काटिदे बी को आगे काटिदे नेक्स्ट जी अप्सन सी थोड़े पढ़ले देखो लिखाई देखो हि विल लिखाई अलरेडी एटी पास्ट अच्छे विल तो केवे भी रही आपको कौन कनवर्ट करें पड़ो वुड रे कनवर्ट करें पड़ो ये समस्त जाना थे बिकज दुटा को केवे सिंपल फ्यूचर लगे पारे आउ मन रखे टुमोरो लिखाई कौन कहे टुमोरो टुमोरो कनवर्ट हेल्ला कौन हो नेक्स्ट डे हो समस्त जाना थोड़ा टुमोटो आप द नेक्स्ट डे हो तो देखो ये द टुमोरो पुणे लिखाई है डायरेक्ट टू इंडायरेक्ट कनवर्ट कला आपको नेक्स्ट डे करा पड़ो तो ये टुमोरो रही है तो अप्सन सब तक कटिगला तो देखो ये विल भी आप रही बिकज आप विल्टा कौन कनवर्ट हो वुड्रे कनवर्ट हो जाना था सत नंबर मन रखे आपसन ए रईट आंसर रहो इजी थी ना सब जिन अलरेडी पढ़ी थे नेक्स्ट आठ नंबर क्वेश्चन देखिए आठ नंबर क्वेश्चन आंसर देखा चेस्टा कर ट्राए कले समस्त शिखोज सीमा सेड टू हर डॉटर डोंट गो नियर द वॉल तो आपको कहुच्छे आप नियर पाक मैंने मैंने वेल पाक जातु ना तो डेफिनेटली आपको कौन करा ये वार्न करा जमी आप देखिए डेंजर गोटे इलेक्ट्रिक जो आप ट्रांसफर्मर पाक ये वार्निंग गोटे सिंबल थी सेमती वार्न करा रिक्वेस्ट तो जमा भी नुह कही पारे टोल्ड हो पार आउ सेड ये लगे दरकार नहीं सेड टू अच्छी तो आम आपको वार्न भी करपसन बी आउ डी थे पढ़ी ना कौटा सुइटेबल हो हर सिस्टर दैट ओके That do not go near the wall. तो ये अपन structure देखो तो her daughter not to go near the wall. तो मन रखिए आप ऑप्शन डी राइट आंसर जमा भी आर बी को पिक करें ये स्ट्रक्चर ही आप भूल अच्छे होप सो मत समस्त बुझे आठ जना पड़े ये वार्निंग दि जाऊँच ओके मानते जो झील को कहुच्छे जी मना कर वार्निंग ये कह से किसी सेन्स होने ऑप्शन बी को काटिपर समस्त बुझे नेक्स्ट जी नौ नंबर क्वेश्चन देख नौ नंबर क्वेश्चन आंसर देखें चेस्टा कर समस्त पिक क्वेश्चन ये डब्ल्यूच वार्ड स्टार्ट कौन कहे डब्ल्यूच वार्ड स्टार्ट दैट आपको दरकार नहीं कौन भी देखते दैट ही लगे नहीं सरगला हि भोला ओके भोला लिखाई सेड टू हर मदर ओके व्हाय इज द ओके चारकोल सो ब्लैक तो डेफिनेटली भोला पचारिपर तो पचारिपाले आम कौन कर आस्ट लगे पार टोल्ड रे कौन से सेन्स दौनी आम नौ नंबर अप्सन सी आस्ट भी पचारिपर आम अप्सन डी मैंने भोला पचारा आप चारकोलटा ये कौन आप ब्लाक ये जितने सेन्टेन्स पड़े ये कौ टेन्स अच्छे ये समस्त बुझे ये आप प्रेजेन्ट जाऊँच कौन कहे प्रेजेन्ट जाऊँ बट ये आप समस्त पाइप ये आपस्ट इंडिकेसन देला तो आपको आम प्रेजेन्ट को आम चेंज करोथे कनवर्ट कर पास्ट को आम इंडिकेसन देवा तो पास्ट कौन अच्छे फास्ट कथ आम अप्सन नौ नंबर आम डी को एलिमिनेट करा कौन कहे आम डी को एलिमिनेट करा ये पास्ट कौन से ओके अप्सन आप मुझे बी कटिगला आउ गोटे अप्सन आप थे ए को पढ़ी पारे ना आपको कौटा पढ़ी पारे सी को पढ़ी पारे थोड़े स्ट्रक्चर को देखा ओके सी कौन ओके आउ गए क्या दिस्टा आप दैट रे कनवर्ट हो कौन कहे दिस्टा आप इंडायरेक्ट रू डायरेक्ट कले आप दिस्टा दैट रे कनवर्ट हो यहाँ समस्त जाना थी बट देखो यार ये आपसन एथे भी दैट अच्छे बट ए आउ सी दुटा दैट अच्छे व्हाय वाज द चारकोल ना व्हाय द चारकोल वाज स्ट्रक्चर आप सब्जेक्ट आसी स्ट्रक्चर आप आगे सब्जेक्ट आसी तो नौ नंबर मन रखे ऑप्शन आप सी राइट आंसर रहो जो मैंने पिक करते बहुत बढ़िया कहते मन रखे डब्ल्यूच वार्ड कन्वर्सेशन मुझे दु तीन कले आप ठीक से जापारे ये हेल्पिंग बोर्ड नॉर्मली आसो ना ओके बुझे नौ नंबर नहीं दस नंबर क्वेश्चन दस नंबर क्वेश्चन आंसर देखें चेस्ट कर ट्राए कर समझे सी कहते आई आर्स द शॉपकीपर ठीक अच्छे यार सब थे तो लगे आई आर्स द शॉपकीपर सब थे लगे पड़ेगा ओके डब्ल्यूच वार्ड स्टार्ट ओके डब्ल्यूच वार्ड स्टार्ट है तो दैट तो केवे बस अलरेडी कही डब्ल्यूच वार्ड स्टार्ट होगा कि आप जब भर्ब स्टार्ट होती डू मैंने कौन से गोटे मेन भर्ब स्टार्ट होती आम के दैट बसईबा ना तो आम ऑप्शन ए को काटिद ओके थोड़े टेन्स देखिए ये अलरेडी कौन अच्छे आस्ट मैंने ये आपको पास्ट टेन्स कौन कहे आपको पास्ट तो ये जो सेन्टेन्स अच्छे आपको कौन पास्ट कनवर्ट करने पड़ो ये आपको इज आई डेफिनेट आम वाज करदे नर्माली आप कम सर जो कौन वाज अच्छे आम चेक करवा से कहे व्हाट इज आपको आम काटिद ये इज्र कौन काम ही ना सरगला तपर से कहे व्हाट वाज द प्राइस मुझे कहते डब्ल्यूच वार्ड आसे आपको आसो आगे सब्जेक्ट आसो आम हेल्पिंग बर्ग को पचे पकईदा जोटा कि आप ऑप्शन डी रही आशा कर समस्त ऑप्शन डी को भी चूज कर देखिए आम ऑप्शन बी को आम सी को आम एलिमिनेट कर समस्त बुझे नहीं जा एगार नंबर क्वेश्चन देख एगार नंबर क्वेश्चन आंसर देखें चेस्ट कर ट्राए कले समस्त ठीक अच्छे मुझे पढ़ू
रश्मि सेज माई स्टार्टअप इज डुइंग वेल जितने मुझे सेन्टेन्स पढ़िली आपंकर यहाँ देखिपे आपचे सिंपल प्रेजेंट कौन कहे आप सिंपल प्रेजेंट रही है तो डेफिनेटली एथे आम कौन से चेंजेस करेंगे मुझे आपको कहूँ जितने सिंपल प्रेजेंट थी आउ आप भर्ब थी कौन कहली सरी आप फ्यूचर थी सिंपल फ्यूचर थी से सेन्टेन्स में किसी चेंजेस करेंगे दैट लगे नर्माली बसई सेन्टेन्स को पढ़े ओके आपन ऑप्शन ए हो पार ऑप्शन ये आपको बी सेड कौन होता है पास कौन है काट ऑप्शन सी भी पास कौन है काट ऑप्शन आप देख पाते ए हो पार ना आपको डी हो पार बट जो मुझे सेन्टेन्स पढ़ी ये माई थी माई स्टार्टअप इज डुइंग वेल ना ये आम कह तार स्टार्टअप भल काम कर मो स्टार्टअप आउ डायरेक्ट इनडायरेक्ट चेंजेस कौन कले कौन लगे पड़ा माई पुणी लगे ना ये हर लगे पड़ो जोटा कि मन कि एगार नंबर आप ऑप्शन डी राइट आंसर हो रश्मि सेज दैट हर स्टार्टअप इज डुइंग वेल ये जहाँ लिखाई जो टेन्स अच्छे से भाई टेन्स पिक करेंगे आ मन इच्छा भाई किसी पिक करदे ना समस्त यार बुझीगले तो नेक्स्ट ये 12 नंबर क्वेश्चन को देखिए 12 नंबर क्वेश्चन आंसर देखा चेस्ट करते ट्राए कले समस्त ओके से कहे व्वे पुणे डब्ल्यूच वार्ड स्टार्ट होगा तो दैट तो कौन लगे बहुत भल कथ ओके नेक्स्ट पढ़ा व्वे इज एवरीबॉडी ओके लिविंग सो अर्ली टुडे सेड द मैं डेफिनेटली इज जाए मैंने टेन्स चेंज करा आउ टुडे लिखी मैंने आपको कौन चेंज करा दैट डे आम चेंज करदा बिकज डायरेक्ट टू इंडिया टुडे दैट डे चेंज होती जो सब चेंजेस कराक भी थोड़े पढ़ी ना ओके ऑप्शन भाई सब थोड़े अच्छे केवल ऑप्शन डी को मुझे एलिमिनेट करुच्छे बिकज एटे टुडे लिखाई बट 12 नंबर जितने मुझे क्वेश्चन पढ़ी कौटा कौटा हो पार थोड़े चेक करवा लिखी व्वे व्वाज एव्रीबडी मुझे एवं कही स्ट्रक्चर इंपोर्टाट व्वे एव्रीबडी व्वाज सब्जेक्ट को आसपाई पड़ो व्वे एव्रीबडी व्वाज मैंने ऑप्शन आप सी रे अच्छे आठ व्वे एव्री व्वाज कौट पड़ेगा उड़ी तो ऑप्शन आम बी को भी एलिमिनेट करवा ऑप्शन ए रक्चर ही भूल होगा तो मन कहे 12 नंबर ओनली आपशन सी रईट आंसर रहा समस्त यार चूज कर देते पूरा इजी थी ना देखिए तेन नंबर क्वेश्चन देखिए तेन नंबर क्वेश्चन आंसर देखा चेस्टा करते ये आप नॉर्मल इजी अच्छे देखते प्रेजेंट रे कंटिन्यूअस अच्छे आउ ये ट्यूमर लगी ट्यूमर टा कौन हो नेक्स्ट डे हो तो ऑप्शन आम ए को काटिद ये ट्यूमर पुणी कौटे आसो ऑप्शन डी को भी काटिद सरीगला काम सर आउ तो किसी बचानी ये कौन अच्छे प्रेजेंट कंटिन्यूअस अच्छी आउ ये आप कौन अच्छे पास्ट अच्छी तो डेफिनेट आप जो इतनी जब स्टार्टिंग पास्ट अच्छे तो डेफिनेट इनवर्टेड कमा होती है जो कौन से कन्वर्ट हो पास्ट कंटिन्यूअस कन्वर्ट हो सरीगला खोजीदे ये सिंपल पास्ट प्रेजेंट कंटिन्यूअस अच्छी से डायरेक्ट इनडायरेक्ट कौन कन्वर्ट हो पास्ट कंटिन्यूअस देखते गोटे ही आपको ऑप्शन था आउ किसी ना ना तो आम ऑप्शन सी को इजिली पिक करके जापरिया खूब समझा समस्त बुझीगले तो नहीं जी 14 नंबर क्वेश्चन को देखिए 14 नंबर क्वेश्चन आंसर देखा चेस्टा कर ट्राए कले समस्ते बहुत बढ़िया कथ 14 नंबर क्वेश्चन थे पढ़े सी आपको कौन कहे ओके सी सेड पास्ट क्या कहला माइ सिस्टर वाज एटी अलरेडी आप पास्ट दे दीजिए आपको आम कौन करवा पास्ट परफेक्ट को नहीं जाए तो समस्त जाना थी मैंने आपको हार्ड बिन लगे कथ लगे तो देखते सी सेड माइ सिस्टर वाज हियर ओके 10 डेज देखो बट सी इज नॉट हियर नाउ तो नाउटा सांगे सांगे देन हो भाई मत ये तो जना पड़गला तो कौ ऑप्शन अच्छे थोड़े चेक करना सब तक देन लगे तो ठीक अच्छे ये देखी पड़ते हैं इज लगे ना तो पुणी आप इज आसे बिकज अलरेडी आप पास्ट अच्छे जदि आप सेंटेन्स स्टार्टिंग पास्ट अच्छे मैंने आपको इनवर्टेड कमा भितर सब तो आप पास्ट रहा कथ रही है तो ऑप्शन ए हो पार हार्डबिन लगी ये व्वाज भी लगी मैंने मुझे टेन्स को ओनली फॉलो करुँच हार्डबिन लगी सी हाज कौ आसा यार आई आपको आगे काट ये कौन से पास्ट इंडिकेसन नुन आपको आम उड़े पार्बा तापर लगी इनफर्म ओके सिस्टर ओके हर सिस्टर ये व्वाज लगे बिकज अलरेडी ये पास्ट अच्छे अलरेडी आप पास्ट अच्छे व्वाज आप कौन कन्वर्ट हो पास्ट परफेक्ट नर्माली कन्वर्ट हो तो समस्त जानव तो ऑप्शन ए भी आप उड़गला ओके केवल ये रिजन पर ओके पुणी से सेंटेन्स पहले सी सेड दैट ओके हर सिस्टर ओके व्वाज आसबी बिकज अलरेडी ये व्वाज रहा तो आमको पास्ट परफेक्ट कन्वर्ट कर तो जोटा कि आप ऑप्शन कौन हे ओनली ए रही आई थिंक ऑप्शन ए रही थी आउ कौन ना आपको एमती एलिमिनेट करेंगे सेन्टेन्स पूरा पढ़ा भी दरकार नहीं बस स्ट्रक्चर को धरिकी आप इजिली सर्ट आउट करेंगे 14 नंबर सला नहीं जी 15 नंबर क्वेश्चन देखिए 15 नंबर क्वेश्चन आंसर देखा चेस्ट सी सेड लिखाई समस्त पढ़ी सारे सी सेड आई रियली विश ओके आई रियली जितने सी सेड पड़े ये पास्ट को इंडिकेसन दे ये आप प्रेजेंट रही है ये पार्ट आप प्रेजेंट रही आपको सांगे सांगे आम सिंपल पास्ट में कन्वर्ट करदा ये आगे माइंड को पलैसला तो कौ कौन देखते पास्ट परफेक्ट आसी आमको सिंपल पास्ट नबार अच्छे बिकज आप सिंपल प्रेजेंट ला तो आम ऑप्शन ए को फास्ट एलिमिनेट करदे हम सो मो कहते समस्त बुझीगले मुझे कौन पाई ऑप्शन ए को एलिमिनेट कली ऑप्शन बी थे पढ़ा से बी रे आपको कहे से टोल्ड मी से रियली विश तो देखो ये सिंपल पास्ट लगे टोटाली ठीक अच्छे आगु थे सेंटेन्स पढ़ा आई हार्ड बट जो आम आई हार्ड बट लगे तो आपटा भी पास्ट रही सी हार्ड बट दैट देखते आउ गए बढ़िया कथा ये तो दैट थे तो दैट भी रही है ओके न्यू कार तो ऑप्शन बी रेलिवेंट रही ऑप्शन सी थे पढ़ा सी सोल्ड टू मी टोल्ड मी ये उड कौट अच्छे ऑप्शन आम सी को एलिमिनेट करपशन डी भी आपड़ इजिली पढ़ी पार्टी सी बट ये आप हार्ड कौट उठेला तो से ऑप्शन डी को आम एलिमिनेट कर देखो एलिमिनेसन मेथड शिखे आप क्वेश्चन को सर्ट आउट करुँच 15 नंबर मन कि आप ऑप्शन बी राइट आंसर नहीं जी
16 नंबर क्वेश्चन से देख ली, 16 नंबर क्वेश्चन आंसर दबा चेष्टा करूँ। सिमिलर क्वेश्चन अच्छे समस्त यार आंसर दे दूँ, बिकॉज ये क्वेश्चन किसी ना यार समस्त ट्राई कर देखो। लिखाई राकेश सेज, तो सब थे देखते राकेश सेज कैन यू प्रिपेयर ए कप ऑफ टी फॉर मी सुनीता को। राकेश सेज टू क्या सुनीता ये तो समस्त जना पड़ेगा आम लगे पार राकेश टेल्स सुनीता हो पार बट आस्क पास्ट कौटू आसा भाई पास्ट तो आसी पारे ना ओके तो टेल्स हो पार राकेश आस्क हो पार यार राकेश मैंने अप्सन आपंकर ए हो पार ना सी हो पार ना आप डी हो पार आउ किसी आपंकर हबार ना थोड़ा सेन्टेन्स पढ़ा आगे कौन हो पार्टी ओके बट नर्माली आप आस्क पचारा क्या मोबाइल करें कि तो डेफिनेटली टेल्स ठीक अच्छे आम आगे पढ़ा सेन्टेन्स कौन दे इफ लगे बिकज क्या मोडल स्टार्ट होती है मेन भर भाया कम कर इफ रु स्टार्ट करें ये भी इफ्रु स्टार्ट करेंगे बट ये टू कौट पड़ा यार आम अप्सन बर्तमान डी को एलिमेट करदे ओके डी आपटा आपंकर कौटा अप्सन सी सी ठीक अच्छे अप्सन आपंकर बी तो अलरेडी यार कटिच बी आउ डी कटिच आम ए भितर कन्फ्यूजन अच्छे फास्ट कथ हो देखते क्या लगे तो मेन कथा कौट कौट आसा मुझे कही जदि ये आपको सिंपल प्रेजेंट अच्छी किसी चेंजेस करें जहाँ अच्छी आम थोदे बाकी मुंड किसी खटा दरकार ना कौन कहे जहाँ अच्छी थोदे तो ये क्या लगे इफ इफ सी क्या प्रिपेयर ए कप ऑफ टी फॉर मी तो अप्सन आप सी हम ना ये आपट कौट आसा अप्सन ए जो मैंने चूज करते टोटाली भूल होगा होप्स कनसेप्ट बुझीगे जहाँ अच्छी थोड़ा अच्छे जदि ये सिंपल प्रेजेंट पाँच समस्त बुझे षोल नंबर नेक्स्ट जाए सत नंबर क्वेश्चन अच्छे सत नंबर कनसेप्ट सांगे सांगे आपको कहीदे समस्त माइंड में फिट हो देखो जदि आपर ए कौन से सिंपल प्रेजेंट अच्छे ओके सॉरी सिंपल फ्यूचर अच्छे मैंने विल लाइक ओके मोहन विल से ओके आई वांट टू पर्सन टू असिस्ट मी ये आप टेन्स पाइले समस्त बुझीगे ये आप सिंपल फ्यूचर पाइले तो आगे जो स्ट्रक्चर अच्छी तादेह कौन दयाक चेंजेस ही करेंगे जहाँ अच्छे एक्जाक्टली से थोदेव तो कौ कौ थे अच्छे आम थोड़े चेक करदे ओके ये कौट सिंपल प्रेजेंट कौट आसा मैंने मोहन सेज कौट आसा आपको आम काटिद मोहन विल से लगे पार्टी तीन टाग्रे आप विल से लगे पार्टी सेन्टेन्स पढ़ा तो आईटा आईटा तो चेंजेस हम आपको अलरेडी आर कही समस्त पढ़े प्रोनाउन चेंजेस घटे कौन कहे प्रोनाउन चेंजेस घटे जब प्रोनाउन चेंजेस घटे आपर हि ओके अप्सन ए तो आम काट दीचार नेक्स्ट पा ओके दैट दैट तो लगे पार्टी टू पर्सन वांट टू आसिस्ट ना दैट आई वांट टू पर्सन मुझे चाहूँगी दुई जन पर्सन ओके तो आम लगे पार्बा आईटा आपको कौन कनवर्ट हो हि वांट्स मुझे कही हि नर्माली आप हिपाई जमी वांट लगेगा हिपाई वांट्स लगे जोटा कि अप्सन आप सी रही आउ डी कौन पाई हमने बिकज ये विल कौट आसा फ्यूचर कथ कौन कौट उठेगा तो आम अप्सन डी को भी एलिमेट करा अप्सन समस्त बुझे अठर नंबर आप सी कौन पाई रईट आंसर आम बी को कौन पाई काटे बिकज सी चाहिए टू पर्सन वांट टू आसिस्ट हिम सेमती आप लगे ना तो नेक्स्ट मैं अठर नंबर को देखिए अठर नंबर क्वेश्चन आंसर देखें चेषा करूँ से कहे द चाइल्ड ओके सेड व्हाट ए ब्यूटीफुल ओके साइड देखने आम लगे ये कौन लगे तो चाइल्ड ये सेड था तो ये चाइल्ड आप कौन हो ओके एक्सक्लेम्ड हो तो अप्सन ए रही अप्सन बी को आम काटिद अप्सन आप सी रे हम अप्सन आप कौटा काटिद आम तो चाइल्ड ओके एक्सक्लेम बिकज ये एक्सक्लेमेटरी अच्छे ना तो आमको एक्सक्लेमेटरी लगे पड़े जो आप एक्सक्लेमेटरी थी नर्माल से एक्सक्लेमेटरी आसी जाए ओके तो समस्त बर्तन पिक करें द चाइल्ड एक्सक्लेम्ड ओके ये भी आप चाइल्ड एक्सक्लेम्ड ओके दैट लगे पार्टी बिकज एक्सक्लेमेटरी सेन्टेन्स अच्छे ओके इट वाज ए ब्यूटीफुल चाइल्ड डेफिनेटली आम अलरेडी ये सेन्टेन्स कौन अच्छे पास्ट अच्छे आपको आम चेंज कर पार्बा बिकज ये देखो यार व्हाट ए ब्यूटीफुल साइड एट आम वाज भी लगे पार्बा इट वाज ए ब्यूटीफुल साइड आम लगे पार्बा थोड़े आउ गए काम करवा अप्सन आम सी को पढ़ दबा थे देखो लिखा है द चाइल्ड एक्सक्लेम दैट ओके इट हाज हाथ कौटे आसपे प्रेजेंट कथ उठे नहीं किसी तो आम अप्सन ए को अठ नंबर चूज कर जापरिया गोटे बचुच्च भाई आउ किसी बचुच्च नेक्स्ट बा उन्नीस नंबर क्वेश्चन से देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन आंसर देखा चेस्ट करूँ ट्राए कले समेत बहुत बढ़िया कथ थोड़े उन्नीस नंबर क्वेश्चन से पढ़ा कौन कौन आई केम योर लास्ट नाइट लास्ट नाइट समस्त जानते कौन थे कनवर्ट हो प्रीवियस नाइट में कनवर्ट हो तो समस्त जाना थे जो जो कनवर्ट होती है भी मन रखते ओके ये भी प्रीवियस नाइट होगा ये लास्ट नाइट से रही भी लास्ट नाइट जमी टूमर होगा येस्टडे ये सब आपको कौन कनवर्सेसन आसे ओके जो आम डायरेक्ट रू आम इनडायरेक्ट कनवर्ट करूँ ये सब जिन आप आसे तो प्रीवियस नाइट हो ऑप्शन ए हो पाए ना आप बी हो पाए बट सेन्टेन्स तो ये सरी ना आमको लगे पड़ो हि सेड लगे पड़ो तो हि सेड लगे ऑप्शन ए बट हि सेज कौन आसाला प्रेजेंटर कथा तो उठे आम हि सेज को जमा भी पिक करा दरकार ओके बाकी देखो आई केम अच्छी मैंने कि आप सिंपल पास्ट अच्छे कौन कहे सिंपल पास्ट अच्छे आमको लगे पड़ो पास्ट परफेक्ट लगे पड़ो तो हार्ड लगे यार हार्ड कम लगी तो मन रखिए एक नंबर आप ऑप्शन ए राइट आंसर हम जमा भी बी को पिक करेंगे ना समस्त यार बुझे नेक्स्ट आप कोड़े नंबर क्वेश्चन से देखिए कोड़े नंबर क्वेश्चन आंसर देखें चेस्ट ट्राए कले से कहे हि सेड टू मी व्वेर इज द पोस्ट अफिस पचारा कौटी आप पोस्ट अफिस अच्छी तो डेफिनेटली एटा क्वेश्चन मार्क आसा जो क्वेश्चन मार्क आसान दैट लगे समस्त यहाँ जाना था तो आम कौटा एलिमेट करवा अप्सन आम डी को फास्ट काटिद भाई ये दैट कौन करुच्ची काटा नहीं जा बाकी आप कोड़े नंबर समय देखी पड़ते हि वांटेड टू नो वांटेड टू नो ना से पचारा ना कौटी पोस्ट अफिस
क्वांटिटी टू नो आम ऑप्शन ए को भी एलिमिनेट कर पाइबा। ओके नेक्स्ट में 20 नंबर आउ कोटा कोटा बनि पर्ची देखुं लिखा जी ही आस्क्ड मी ओके व्हेयर आर द पोस्ट ऑफिस वाज मु आपन कहि ना डब्ल्यूएच वर्ड जो स्टार्ट होची आपन को आपन चेक करे पय पड़बो आपन जो हेल्पिंग फॉर लास्ट को आसीबो जोटा कि आपन ऑप्शन कोथि आसी बी रोची ऑलरेडी मु चारटा क्वेश्चन एथु कलिन। ओके एथि आरो स्ट्रक्चर ही बोलियाला व्हेयर वाज द पोस्ट ऑफिस आसीबो ही नाही। ओके समस्त ऑप्शन सी को काटि दियो मने कि 20 नंबर आपन ओनली ऑप्शन बी राइट आंसर रहबो। समस्त बुझिले कार जे डाउट नथबे नेक्स्ट जा 21 नंबर क्वेश्चन छि देखि 21 नंबर क्वेश्चन आंसर दा पय चेष्टा करू। सी कहुची सी सेड टू मी ओके आई एम गोइंग शॉपिंग ओके आई एम गोइंग शॉपिंग ओके कैन आई गेट यू समथिंग तो डेफिनेट आम सेन्टेंस से पढ़ले आपने पास्ट को इंडिकेशन देखा आपको भी आमको पास्ट में कन्वर्ट करने पड़ो देखिए कौन पास्ट हो पड़े सी सेड हो पार सी वाज हो पार प्रेजेंट कंटिन्यूस को आम कौन कन्वर्ट करा पास्ट कंटिन्यूस कन्वर्ट करा यहाँ समस्त की जना थी। ओके तो वाज गोइंग लगे पार ओके सेकेंड जितने सेन्टेंस पढ़े क्या अच्छे क्या डॉक आपको कौन कन्वर्ट करने पड़ो कोड्रे तो करें पड़ो देखो यार इफ सी कुड गेट तो ऑप्शन ए हमार मैक्सिमम चांसेस अच्छी। ओके ए ऑप्शन ए ही तो हम बिकज आउ कौटा हमने बिकज ये वाज गोइंग लगी भी वाज गोइंग लगी बट एट इफ देखो ये वांटेड वांटेड कौन आना जाए से तो कहते गेट क्या कहते कैन आई गेट तो वांटेड क्या आसे ना ये भी वांट पुणी आसला जोटा कि आप दुटा का कटिगला ओनली आप ऑप्शन आप कुड लगी इफ सी कुड ओके कुड गेट मी समथिंग तो यार स्ट्रक्चर ही भूल करदेला तो आशा करते समस्त बुझे आप 21 नंबर ओनली आप ए राइट आंसर रहो जो मैंने चूज करते बहुत बढ़िया कथा नहीं जी 22 नंबर क्वेश्चन अच्छे देखिए 22 नंबर क्वेश्चन आंसर देखा चेस्टा करूँ ट्राए कले समस्त मुझे पढ़ी ओके सी कहते सी सेट टू हिम ओके सी सेट टू टाक आम कौन कन्वर्ट कर टोल्ड्रे कन्वर्ट कर सबुत्र अच्छी ऑलरेडी आप पास्ट अच्छी जदि ये पास्ट अच्छी ये आई हाव अच्छी तो आमको यहाँ प्रेजेंट परफेक्ट अच्छी कौन कह प्रेजेंट परफेक्ट अच्छी आपको कौन कन्वर्ट करा पास्ट परफेक्ट कन्वर्ट करा बिकज ये पास्ट अच्छी डेफिनेट आम पास्ट कन्वर्ट करदा। ओके कौट आप ओके दैट ओके दैट तो लगे सी हार्ड बोर्ड ऑप्शन ए हो पार ऑप्शन सॉरी हाथ तो केबे भी हम आ गए क्या उड भाई कौट आसला उड तो ये कौन मेनसन नाला दैट द कार ये पुणी हाज कौट आसा तो मन थी ओनली आप प्रेजेंट परफेक्ट अच्छी मैंने ऑलरेडी ये पास्ट को इंडिकेसन देला सांगे सांगे आम इंडायरेक्ट कौन कन्वर्ट कर पास्ट परफेक्ट कन्वर्ट कर 22 नंबर आप ऑप्शन ए राइट आंसर रहो होप सो समस्त रूल जाना थी नहीं जा 23 नंबर क्वेश्चन से देखिए 23 नंबर क्वेश्चन आंसर देखें चेस्ट करूँ ऑलरेडी ये आपको कौन अच्छी इंडायरेक्ट अच्छी आपको सॉरी सॉरी डायरेक्ट इंडायरेक्ट हाँ इंडायरेक्ट अच्छी आपको डायरेक्ट कन्वर्ट करने पड़े देखिए कितने आंसर दे पार्टी ट्राए कले समस्ते बहुत बढ़िया कथ फास्ट टेन्स चेक करा ही सेड अच्छी ही सेड मैंने सबुत सेड रहा अच्छे ठीक अच्छे दैट लगे तो मैंने भरपूर स्टार्ट होनी यहाँ नर्माल जना पड़ेगा द बुक वाज भेरी इंटरेस्टिंग यहाँ आप सिंपल पास्ट अच्छी कौन कहे सिंपल पास्ट आमको प्रेजेंट करना पड़ो वास्टा नर्माली आम इज्रे कन्वर्ट करदा कम सरगला देखिए कौन अच्छे ओके ये हार्डबिन कौट आसला आपको आम काटा बिकज प्रेजेंट परफेक्ट दरकार नहीं उड कौट आसला आपको आम काटदे ये हाजबिन कौट आसला आपको आम काटदा बिकज परफेक्ट आमको दरकार नहीं आमको दरकार नर्माली इज दरकार जोटा कि आप 23 नंबर ऑप्शन सी रेड आंसर रहो समस्त चूज कर देते नेक्स्ट जी 24 नंबर अच्छे 24 नंबर क्वेश्चन आंसर देखें चेस्टा कर ट्राए कले समस्ते ओके माई फ्रेंड आस्ट टू आम स्टार्ट कर जो थे अच्छे ये अच्छी से टू तो हम यार बिकज माइ फ्रेंड ओके आस्ट ये अलरेडी आप आक्टिव्रे अच्छे सरी डायरेक्ट अच्छे आपको इंडायरेक्ट कन्वर्ट करा अच्छे ये आम से टू लगे दरकार आस्ट आप तो कौन ऑप्शन को आम चेक करा ओके देखो स्टार्ट डू डू मैंने आपको कौन पड़ेगा आप भरपुर स्टार्ट कौन कहे मेन भरपुर स्टार्ट धर्य तो जब आम स्टार्ट करे भर तो डेफिनेट आपको कौन लगे पड़ो आप हेल्पिंग भर ये स्टार्ट डू रू स्टार्ट तो डूर जब आप स्टार्ट डू यू वांट लगे तो वांट आप मेन भर हो हेल्पिंग भर हो तो वेदर कि इफ्रु स्टार्ट हो बट इट दैट के लगे ना ओके तो ऑप्शन आम बी को काटा कौन कहे ऑप्शन आम बी को काटे समस्त बुझे आप वेदर कि इफ्रु स्टार्ट जब आम वेदर कि इफ्रु स्टार्ट करे तो मुझे कौन करें पड़ो आई ये आप देखते टेन्स कौन अच्छी आई वांट अच्छी तो प्रेजेंट अच्छे तक आम इटी ऑलरेडी पास्ट थी आमको भी पास्ट में कन्वर्ट करने पड़ो तो वांटेड करदा कम सरगला बिकज ये आप सेंटेंस कौन अच्छे सिंपल प्रेजेंट अच्छे बिकज डूट आप सिंपल प्रेजेंट जाए वांट भी नॉर्मल अच्छे सिंपल प्रेजेंट अच्छे ओके तो आई वांटेड आम कही पारे मैंने 24 नंबर आप हमारे मैक्सिमम चांसेस अच्छे बाकी थोड़े यार पढ़ी ना आप ऑप्शन तो केवे आपको मुझे काटि ऑलरेडी इफ आई वांट ओके वांट तो हमने वांटेड हम बिकज ऑलरेडी आप पास्ट अच्छे समस्त बुझे लास्ट क्वेश्चन से देखिए 25 नंबर अच्छी देखिए 25 नंबर समस्त आंसर देखें चेस्ट करूँ पूरा इजी क्वेश्चन से समस्त आंसर दे पारे फास्ट कहते हैं आप स्टार्ट होती हेल्पिंग भरपुर स्टार्ट होके हेल्पिंग भरपुर स्टार्ट होती आउ थे यार कहूँ हेल्पिंग भर मेन भर बैचान्स मुझे मिस्टेक कहीदेवी हेल्पिंग भर स्टार्ट आप इफ कि वेदर रू स्टार्ट कर ओके तो स्टार्ट करवा द टीचर आज द स्टूडेंट सबुथे यार अच्छे किसी प्रोब्लेम है वेदर स्टार्ट हो पार बिकज आप हेल्पिंग भर स्टार्ट आम वेदर को जापर सबुथे अच्छा बट सेन्टेन्स आप चेक करते ओके लिखाई आप देख पाते द टीचर सेट टू द स्टूडेंट ऑलरेडी आप कौन अच्छे पास्ट टेन्स अच्छे कौन कहे कि आप पास्ट टेन्स अच्छे जदि पास्ट अच्छे तो आगू आप कौन टेन्स रोक पास्ट रोक आउ किसी रही आगे क्या देखी पड़े क्लीयर कट मेनसन कराई दिस अच्छे दिसटा आप कौन कन्वर्ट हो दैट्रे कन्वर्ट होना समस्त यार पढ़ी थे डायरेक्ट इंडायरेक्ट आप दिसटा दैट्रे कन्वर्ट हो
ଦ୍ୟାଟ୍ କେଉଁଥିରେ ଅଛି, ଅପସନ୍ ବି ରେ ଅଛି, ଅପସନ୍ ସି ରେ ଅଛି, ବାକି ଏଥିରେ ନାହିଁ, ବାକି ଏଥିରେ ନାହିଁ। ଆଉ କ'ଣ ଆପଣଙ୍କର ହେଇପାରିବ ଦେଖନ୍ତୁ, ଆପଣ ଆଷ୍ଟ ହେଇପାରିବେ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ, ଓକେ ହି କୁଡ୍ ହେଇପାରିବ, କ୍ୟାନ୍ ତ ଭାଇ କେବେ ବି ହେବନି, କ୍ୟାନ୍ କ'ଣ ପାଇଁ ହେବନି, ବିକଜ ଅଲରେଡି ଆପଣ କେଉଁଥିରେ ଆପଣ ଯେଉଁ ଏଇ ଯେଉଁ ସେଣ୍ଟେନ୍ସଟା ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି ଆପଣ ଅଲରେଡି ପାଷ୍ଟରେ ଅଛି, ତ କ୍ୟାନ୍ ଆମକୁ କୋଡ୍କୁ କନଭର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ତ ଓନ୍ଲି ଆପଣଙ୍କ ଅପସନ୍ କୋଡ଼ ରହିବ 25 ନମ୍ବର, ଆପଣ ବି ରେଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ରହିବ। ଯେଉଁମାନେ ପିକ୍ କରିଥିଲେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କଥା, ପୁରା ଇଜି ଥିଲା ୟାର ସେଣ୍ଟେନ୍ସ, ସମସ୍ତେ ୟାର ବୁଝିପାରୁଥିଲେ ନର୍ମାଲ ସେଣ୍ଟେନ୍ସ ରହୁଛି। ଯଦି କୌଣସି ଡାଉଟ୍ କନଫ୍ୟୁଜନ୍ ହେଲା ମୋତେ କମେଣ୍ଟରେ କହିବେ, ଡେଫିନେଟ୍ କମେଣ୍ଟର ଆନ୍ସର୍ ଦେବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବି। 25ଟା କରିଥିଲି, ଆଶା କରୁଛି ସମସ୍ତଙ୍କ 22 କି 23 ତ ଡେଫିନେଟ୍ଲି ସ୍କୋର କରିଦେବେ, ବିକଜ ଇଜି କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଅଛି ୟାର, ଏକ୍ସାମ୍ରେ ବି ସମସ୍ତେ ଆପଣ ଆଟେଣ୍ଡ କରିକି ଆସିପାରୁଛନ୍ତି। ଏଠି ମୁଁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଏଣ୍ଡ କରୁଛି, ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ୍ରେ ନେକ୍ସଟ ଆପଣଙ୍କ ନୂଆ ଚାପ୍ଟର ଯଦି ଦେଖା ହେବ, ତ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ, ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖିଥିବା।